Hello and Assalamu alaikum. How are you all? I hope you all are doing well. जी, I'm here again with the new vlog. तो ये इस सर्दियों के मौसम में जिसमें घर से निकलने को भी दिल नहीं चाहता, हमने सोचा चलो आज जाके बाहर डिनर ही करके क्यों ना आ जाए. So we went to Saffron. It is located in Bahria Town, Phase 7, Islamabad. और रावलपिंडी, whatever you say. बहरिया वालों की अपनी मर्ज़ी होती है, कभी पिंडी से मिल जाते हैं, कभी इस्लामाबाद से मिल जाते हैं. सो अप टू दैम. दिस इज़ द मेन्यू. काफ़ी अच्छा इनका मेन्यू था. इसमें चाइनीज़ भी था, कॉन्टिनेंटल भी था और पाकिस्तानी फूड भी था. एंड दिस इज़ मी, एज़ यू कैन सी. यहाँ पे ये इनका सारा एम्बियंस है और काफ़ी अच्छा एम्बियंस था और ठीक ठाक रश लगी हुई थी यहाँ पे. मैंने इनका चिकन क्रीम सूप मंगवाया. इसकी प्रेजेंटेशन बहुत अच्छी थी, लेकिन इनको मैंने सजेशन में बताया था लेटर ऑन कि डू नॉट सर्व द सूप इनसाइड द ब्रेड. ब्रेड बेशक आप साइड पे सर्व कर दें, लेकिन सूप को उसके अंदर डाल के सर्व ना करें, क्योंकि वो गरम गरम सूप होता है और उसमें वो ब्रेड उसके अंदर मिक्स होना शुरू हो जाती है. तो जिससे थोड़ा सा आई फील के सूप का टेस्ट ख़राब हो रहा था. ऑल्दो टेस्ट बहुत अच्छा था सूप का, मगर मुझे बस ये थोड़ा सा एक वो हुआ जो कि मैंने उनको सजेशन में दिया और उन्होंने नोट किया. खैर, दिस इज़ योर अल्फ्रेडो पास्ता एंड इट वॉज टू हॉट एंड टू यमी. खाना इनका सारा बहुत अच्छा था. हमने सूप के साथ पास्ता मंगवाया था. मेन कोर्स में हमारे इनका एक बारबेक्यू प्लेटर था जिसमें काबली पुलाव, सीख कबाब, चिकन टिक्का, ये चीज़ें थी. और साथ चाउमीन की प्लेट मंगवाई थी. चाउमीन इनके बहुत ज़्यादा जो है तो रनिंग पर है. और ये गर्मा गर्म सूप था जो कि मैंने उनसे कहा था कि हमें खाने से पहले सर्व कर दें वो, तो इसलिए ये अभी हमारा एपेटाइज़र चल रहा है. इस सर्दी के मौसम में गर्मा गर्म सूप तो क्या ही बात है. फिर फिर आ गया हमारा ये खाना. दिस वॉज अ बारबेक्यू प्लेटर एंड दिस इज़ चाउमीन एंड नेक्स्ट टू इट इट्स अल्फ्रेडो पास्ता. ये मैं यहाँ पे चाउमीन ट्राई कर रही हूँ. इनके चाउमीन बहुत टेस्टी थे. आई रियली लव टेस्ट. एंड चाउमीन का जो वो था ना टेक्स्चर, वो भी काफ़ी अच्छा था. अल्फ्रेडो पास्ता भी इनका बहुत टेस्टी था. आई रियली लाइक इट. मुझे इनकी हर चीज़ बहुत अच्छी लगी है और मतलब किसी चीज़ की भी मैं बुराई नहीं करूँगी. सूप को भी मैं बुरा नहीं कह रही. सूप भी इनका बहुत अच्छा था. सिर्फ मुझे सर्विंग इशू था जिसका मैंने उनको सजेशन में बता दिया था. फिर आई ट्राइड दिस प्लेटर जिसमें कि यू कैन सी के अगवानी पुलाव है, साथ में सीख कबाब है, चिकन बारबेक्यू के पीसेस पड़े हुए हैं और सैलड था. तो इट वाज आल्सो रियली वेरी गुड. आई रियली लव्ड इट. और सबसे बड़ी बात, मुझे सैफरन काफ़ी इकनॉमिकल लग रहा था. मतलब दिस प्लेटर वाज ओनली फॉर 990 रुपीज़. तो आई थिंक इट इज़ मतलब ये एक बंदे के लिए बहुत इनफ था. दैट इज़ अ वेरी गुड ऑप्शन इन जस्ट ₹1000. इनका जो बारबेक्यू था, चिकन बारबेक्यू, वो भी काफ़ी टेंडर और फुल ऑफ फ्लेवर्स था. आई रियली लाइक्ड इट एंड आई मस्ट से कि यू गाइस मस्ट कम एंड ट्राई इट. If you really want a good food, just come here and try it. You will really love it. हमने तो हमारे फूड को बहुत एंजॉय किया. फिर वो क्या सीख कबाब थे, बारबेक्यू था या काबली पुलाव था, everything was super delicious. After that हमारा ये dessert time था. We have ordered brownie with ice cream and it was super tasty. बहुत मज़े की थी. एंड इट इज़ मी अगैन एंड दिस इज़ माई मीठा, जो कि खाने के बाद तो कंपल्सरी होता है. सो आई विल मस्ट रिकमेंड दिस प्लेस टू यू पीपल. प्लीज़ लाइक एंड फॉलो. ऑल्सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल. बाय बाय.